दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? चलिए आज हम नई गेम ट्राइंग करेंगे। अच्छा हाँ यार, लिम्बो भी तो बता दिए, छोड़ो बना देंगे। अभी ये खेलते हैं सीजर। ओह यस, चलो भागो भागो भागो। क्या कैसे जल्दी लड़के के, मतलब लड़की है पर कैसे जल्दी कैसे जल्दी है पागल लोग की तरह। ये क्या है लल्लू? नहीं देने भाई रेट। इतनी अच्छी गेम को रेट देने के काबिल नहीं हूँ मैं, ठीक है। ये लकड़ी की काठी पे घोड़ा, घोड़े के दुम पे जमारा। वहाँ पे नाचने को लगी, भागती ना, नाचने को लगी थी वहाँ पे, नाचने लग गई पागल सी। चलो सीमेंट देखते हैं क्या होगा। बेटा हो गया, वाह अब कितना खुश हो रही है। ओ भाई मारो मुझे, मारो। ये मैं क्या करना है यहाँ? हम अपनी बेइज्जती करवाने आए हैं। अब तक ना कैसे कूद रही है जैसे जन्नत पे पहुंच गई। डिब्बा पे डिब्बा, अब उसको सिर पे डाल देती ना। नॉनसेंस। कुछ भी चुन लो। रेनकोट चुनता हूँ मैं तो, मुझे रेनकोट ज़्यादा पसंद है, पूरी बॉडी को बचा के रखता है। जब आप छाता लेते हो तो मतलब वो अगर गाड़ी वाड़ी जा रही हो तो उस पर फिर वो छींटे पड़ते हैं, पर रेनकोट होता है तो वो सब हो जाता है। हेल्प, वाओ। हे रो रही है, देखना इसके मुंह से पानी। मतलब अभी रो रही थी, मतलब इसको ये चिंता नहीं है कि अब वो अंदर आ सकते कि नहीं, अब खुश चलेगी। मॉडल वॉक। जा ले ले, ये ले, खा ले, बहुत बढ़िया, खा लिया, अंदर जा, हो गया। हे क्या हो जाएगा? कुछ कुछ भी, क्या मजाक हो रहा है? कैसे आग लग गई मुंह पे? ये रुमाल तौलिया कौन रखता है मुंह पे? हैं, रुमाल नहीं लाती है लड़की। इसके पास जेब में इसको पंखा रख रखा है इसने, निकालेगी। डोरेमोन है ना तू तो, है ना डोरेमोन गई। मुझे ये बताओ, इससे हो क्या जाएगा? ढंग से चल लेगी, कूदेगी नहीं? वो देखना, वहाँ देखना, आग लग गई थी या पीछे। छाता ले ले भाई। मुझे क्या था वो स्टील का, उसकी वो रॉड, मुझे लगा प्लास्टिक का छाता है क्या। रहने दो रहने दो, बहुत मोमोज गेम है, रहने दो, मैं नहीं खेल रहा हूँ। कहाँ जेब में रख दिया, फेंक दिया, कोई ज़रूरत नहीं। फिशिंग रॉड, कुछ भी। ये कहाँ से राक्षस आ गया? ये कुछ भी, मतलब फिशिंग रॉड से ये होगा। अगर उसको डालोगे तो राक्षस मर जाएगा, हैं? मतलब तब नहीं पता चला। आदि मानव है तू? मुझे ये बता, तू आदि मानव है? ऐसी खा गई, हट बेटा। ये एक अजीब गेम है, मैं नहीं खेलूँगा इसको। ओ मुझे ये चाहिए। आए नहीं नहीं, रहने दो, बहुत मनूस है, रहने दो, बहुत मनूस लगता है, रहने दो, मत करो। किस चलती है देखना। आह आह,
आदि मानव आ गए हो। क्या एक्सरसाइज, क्या एक्सरसाइज? लॉलीपॉप खा ले। ओह लव आ गया इसको। हाथी पे घोड़ा, घोड़े पे हाथी है? नहीं, आग लगाएंगे, धुआं जाएंगे। ये मुझे पता था, ही उल्टा गेम है, कुछ ना कुछ तो होगा। पता नहीं रॉकेट उड़ के पता नहीं इसके ऊपर लग जाए, क्या पता। हाँ नहीं तो ज़ॉम्बी फॉरेस्ट, वाओ समथिंग स्ट्रेंज। कैंडल ले और देख ले कौन है। क्या है? एक पत्ती भी नहीं हिल रही, कहाँ से हवा चली है? कुछ भी यार, ये तो गलत बात है। ही। क्या रेडियो चलाओ? क्या नाचेंगे वो लोग? कुछ भी नहीं, कुछ भी। बैठ थे मतलब उस टाइम होंगे कुछ भेड़ी है, मतलब इस बार बैठ नहीं है। उल्टी गेम है, मैं मुन सुनूंगा ऑफ कोर्स। उल्टी गेम है ये पूरी। कुछ भी नहीं। क्या भाई, काट दे उसे। कुछ क्या है? इसको कुछ आता है कि नहीं आता? शिला जी दूध में डालकर भी एकदम एक्सप्लोड हो जाएगा, बॉडी बन जाएगी तेरी। मुझे लग रहा है इससे ठीक चलने लग जाएगी, पर मैं ऐड नहीं देखना चाहता। चलो हम अब अगली वीडियो में मिलेंगे, बाय।